हेलो फ्रेंड्स, इलेक्ट्रिकल चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको कस्टमर के घर पे एक वॉशिंग मशीन चेक करना आया हूँ। एलजी की सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है ये। इसमें दिक्कत ये आ रही है कि जब इसके अंदर पानी डालते हैं तो ऑटोमेटिक पानी जो है बाहर निकल जाता है। वो जो है आउटलेट में से पानी बाहर नहीं आ रहा है, आप ये देख रहे होंगे। ये पानी किसी और जगह से बाहर आता है। आइए दोस्तों अब देखते हैं इसके अंदर पीछे ये ढक्कन खोल के इसमें क्या दिक्कत आ रही है। तो ये देखिए दोस्तों, अब हम इसको ढक्कन खोलने जा रहे हैं। तो ये देखिए दोस्तों, अब यहाँ पर मैंने मशीन को चालू कर दिया है। आप देखिए इसके अंदर पानी कहाँ से दिक्कत आ रही है। पानी यहाँ से आउटलेट में से बाहर नहीं आ रहा है। तो ये देखिए दोस्तों, ये पानी जो है गेयर बॉक्स में लीकेज हो रहा है। देखिए आपको दिख रहा होगा, छींटे यहाँ पर दिख रहे होंगे। ये देखिए दोस्तों, ये पानी जो है गेयर बॉक्स में लीकेज हो रहा है। इसमें गेयर बॉक्स जो है खराब हो चुका है, इसमें पानी लीकेज की शिकायत बन रही है। तो आइए दोस्तों, अब हम इसका गेयर बॉक्स चेंज करने वाले हैं। ठीक है दोस्तों। तो ये देखिए दोस्तों, अब मैं सबसे पहले करने क्या वाला हूँ, यहाँ पर जो ये बॉडी जो स्क्रू लगे हुए हैं इनको खोलने की जो पोर्शन है ये पूरा ऊपर की ओर उठा लेंगे, जिससे होगा कि गेयर बॉक्स अपने सामने जो है आसानी से नजर आ जाएगा और जिससे हम इसको आसानी से खोल सकेंगे। मैं नीचे से बॉटम हिस्सा नहीं खोलने वाला हूँ। ठीक है दोस्तों, मैं यहाँ पर जो है इसका ऊपर वाला हिस्सा खोलने वाला हूँ, जिससे आसानी से अपनी जो ये पूरा टब बाहर आ जाएगा और हम आसानी से इसको जो है गेयर बॉक्स को खोल के और चेंज करेंगे। तो आइए दोस्तों, अब हम इसको खोलना शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको जो स्पिन मोटर होती है, इसका जो ड्रम होता है उसको जो है फ्री करना होगा, उसको खोलना होगा। ठीक है दोस्तों, तो आइए अब हम इसको खोलना शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर इसको जो है स्पिन टब का जो ब्रेक होता है दोस्तों, वो आपको खोलना होगा। तो दोस्तों उसके बाद आपको ब्रेक जो है उसके बाद दोस्तों सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पर जो बोर्ड लगा हुआ है अगर समय को आपको खोलना है। दोस्तों आपको सिंपली जो आपको यहाँ पर जो बोर्ड लगा वो खोलना है। आपको अलग लेना है। ठीक है दोस्तों, अब हमको इसका जो पल्सेटर है वो खोलना है। ठीक है दोस्तों, अब हमें इसकी जो है बेल्ट वो निकालनी है। अब हमने इसको चारों तरफ से जो है इसको ड्रम को है जो फ्री कर दिया है। अब हम इसको जो है सिंपली जो ऊपर वाले जो बोल्ट हैं वो खोलने हैं। ये देखिए दोस्तों, आपको सिंपल इस ड्रम को जो है पूरा ऊपर लेना है। अब ये जो गेयर बॉक्स है वो हमारे सामने आसानी से पूरी तरह से जो है बाहर आ चुका है। अब हम आसानी इसको खोल के और बाहर ले सकते हैं। ये कस्टमर ने हमें पीने के लिए चाय भी प्रोवाइड की है हम, क्योंकि अगर आप अच्छा व्यवहार रखेंगे तो हो सकता है कस्टमर आपको भी अच्छी तरीके से गर्मा गर्म अदरक वाली चाय पिला सकते हैं। तो काम अच्छा करके जाएं, व्यवहार अच्छा बना के रखें। तो ये देखिए दोस्तों, अब हम आसानी से इसको जो है मशीन को जो है गेयर बॉक्स वो आसानी से खोल सकते हैं।
दोस्तों हमने कितना सिंपल इसकी जगह जो है गियर बॉक्स जो है चेंज कर दिया है। पुराना वाला वो पड़ा, हमने वो हटा के इसकी जगह जो है नया गियर बॉक्स जो है रिप्लेस कर दिया है। ठीक है दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद है तो एक लाइक जरूर कर दिए दोस्तों, जिससे मैं आपके लिए नए नए और वीडियो आपके लेकर आता रहता हूँ। ठीक है दोस्तों, अब हम आपको इस मशीन को सीधा कर वापस पैक करने वाले हैं। इसकी जगह जो है वापस पुराना जो सामान पड़ा है वो असेंबल करना है, वापस कस देना है। तो ठीक है दोस्तों, आपको एक गियर बॉक्स लगाने के बाद आपको ये जो बॉडी है पूरी फिटिंग प्रॉपर तरीके पूरा है जो फिटिंग यहाँ से कर देना है। ठीक है दोस्तों, अब हम आपको सिंपली करना क्या है दोस्तों, अभी जो बेल्ट होती है वो आपको जो है लगा देना है। ठीक है दोस्तों, अब हमने बेल्ट को लगा दिया है। ठीक है दोस्तों, अब आपको सिंपली करना है ड्रम जो है इसके अंदर बिठाना है। यहाँ से वापस आपको जो है ये जो ड्रम का जो बोल्ट वो है वापस आपको यहाँ से कर देना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर सिंपली आपको जो है कर दे आपको सिंपली वापस हमने यहाँ पर जो ये इसका जो लॉक खुला तो वापस आपको प्रॉपर तरीके से जो है वापस फिटिंग कर देना। ठीक है दोस्तों, हमने जो यहाँ से जो कनेक्शन खड़े थे वो वापस लगा दिए हैं और हमने जो कैपेसिटर लगाया था वो भी हमने जो वापस प्रॉपर तरीके से पूरा एकदम सब कनेक्शन जो है अच्छी तरह से वापस प्रॉपर तरीके से हमने जो है फिटिंग कर दिया है। ठीक है दोस्तों, अब हम ये वॉशिंग के अंदर पानी डाल के और चेक करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, अपने इसके अंदर पानी भी भर दिया है प्रॉपर तरीके से। अब इसको हम जो है चेक करने जा रहे हैं एकदम। अब इसमें अंदर कोई पानी की लीकेज की शिकायत अंदर आपको नजर नहीं आ रही। हमने गियर बॉक्स यहाँ लगा दी है, पानी की शिकायत इसके अंदर बिल्कुल नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो लास्ट तक बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।